दोस्तों यहाँ पर दिखाया गया है कि 4 स्पिंडल इकट्ठे कैसे काम कर रहे हैं। इसी को कहते हैं मल्टी स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन। ये वर्टिकल मल्टी स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन है। दोस्तों मल्टी स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन में जो कॉन्सेप्ट होता है उसमें मोटर एक ही होती है और उसमें गियर मैकेनिज़्म से 4 स्पिंडल को घुमाया जाता है। तो 4 ड्रिल्स चाहे सेम साइज़ या डिफरेंट साइज़ के हम यूज़ कर सकते हैं। इससे कॉस्ट सेविंग है, टाइम की सेविंग है, एनर्जी सेविंग है और काम भी जल्दी फास्ट हो जाता है। इस वीडियो में दिखाया गया है कि 8.5 mm का ड्रिल 250 लेंथ का जो कि यहाँ पे यूज़ हो रहा है और बहुत ही अच्छी तरह से यूज़ हो रहा है। मल्टी स्पिंडल ड्रिलिंग में हमें ध्यान रखना पड़ेगा कूलेंट की मात्रा प्रॉपर रहे और चिप्स बार बार सफाई होते रहें, तो ये काम अच्छा करेंगे। थैंक